हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का टॉप रैंक में स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको साउंड्स ऑफ हेल, नरक की आवाज के बारे में बताऊंगा। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप टॉप रैंक के प्रति प्रेम दिखाते हुए इसे सब्सक्राइब करें। डॉक्टर अज़ाकोव नामक एक रूस के वैज्ञानिक पृथ्वी की टेक्टोनिक प्लेट की रिसर्च के दौरान जमीन की खुदाई करते वक्त जमीन के काफी नीचे तक चले गए। वहां पर पहुंचने पर उन्होंने पृथ्वी की गहराई में दिल दहला देने वाली आवाजें सुनी, जिन्हें साउंड्स ऑफ हेल या नरक की आवाज भी कहा जा सकता है। वहां पर उन्होंने एक आवाज रिकॉर्ड करने वाली मशीन से उन आवाजों को रिकॉर्ड कर लिया। इस रिकॉर्डिंग के दौरान इस्तेमाल किया गया माइक्रोफोन टेक्टोनिक प्लेटों को खोजने के लिए इस्तेमाल होता है। उनके मुताबिक यह आवाजें पाताल के अंदर मौजूद नरक की थी, जिसमें कुछ राक्षस, इंसानों और अन्य जानवरों की आवाजें मौजूद हैं। यह आवाजें, चीखें कुछ इस तरह की हैं मानो इंसानों पर बहुत सारे अत्याचार किए जा रहे हों। कुछ लोगों और वैज्ञानिकों का यह मानना है कि पृथ्वी की बहुत ही गहराई में जाने पर वहां के पिघले हुए लावा या अन्य टेक्टोनिक हलचल की वजह से यह आवाजें उत्पन्न हो रही थी। क्योंकि हम जानते हैं पृथ्वी जितनी बाहर से शांत लगती है उतनी शांत वह है नहीं। वह अंदर से एक लावे का धधकता हुआ गोला ही है। हो सकता है शायद यह आवाजें पृथ्वी की आंतरिक गतिविधियों से ही उत्पन्न हो रही हों, लेकिन इस बात को मानना इतना आसान भी नहीं है। इन आवाजों से यह नहीं लगता कि यह किसी टेक्टोनिक हलचल की आवाजें हैं। यह आवाजें कुछ इस तरह की हैं मानो किसी विशाल हॉल के अंदर काफी सारे इंसान मौजूद हैं और उन पर दर्दनाक सितम किए जा रहे हैं। डरावने राक्षसों की भयानक हंसी और इंसानों तथा महिलाओं की दर्दनाक चीखें सुनाई दे रही हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो कृपया अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखें और सबसे महत्वपूर्ण बात कि आप वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आप आने वाली वीडियोस को मिस ना करें। धन्यवाद।